Hi everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today we are going to study China's interest in Afghanistan. So recently we saw that Afghanistan's whole political environment has changed because of the Taliban's seizing of many important territories in Afghanistan. And the president of Afghanistan also left his own home country. Now here we need to understand why China is interested in Afghanistan. What are China's vested interest in Afghanistan and how that diplomacy is going to play? The class PDF will be uploaded on the Telegram channel. I am your educator Arpita Sharma and we are going to understand each and every point in this topic from the perspective of GS paper 2 mains in UPSC CSE examination. UPSC ka jo mains ka GS paper 2 hai, uske perspective se aaj hum बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ने वाले हैं तो मेक श्योर दैट यू आर टेकिंग डाउन द नोट्स ऑन दिस टॉपिक साइमल्टेनियसली एज द क्लास प्रोसीड्स. लेट्स गेट स्टार्टेड विदाउट एनी डिले. फॉलोइंग द विड्रॉल ऑफ यूएस फोर्सेस फ्रॉम अफगानिस्तान नाउ चाइना हैज इमर्ज्ड एज वन ऑफ द फर्स्ट नेशंस. नाउ द पॉइंट ओवर हियर टू अंडरलाइन इज, प्लीज अंडरलाइन, ये पॉइंट अंडरलाइन कर लीजिए, चाइना हैज इमर्ज्ड एज वन ऑफ द फर्स्ट नेशंस टू डेवलप डिप्लोमेटिक चैनल्स विद तालिबान. तालिबान के साथ जहां अभी वर्ल्ड पूरा जूझ रहा है कि क्या स्टेप लेना चाहिए, कैसे तालिबान को हैंडल किया जाए, वहीं चाइना ऐसा पहला नेशन है जिसने चाइना के साथ डिप्लोमेटिक चैनल स्टैब्लिश करने की कोशिश की है, एफर्ट स्टार्ट किए हैं. एंड दिस एंगेजमेंट फ्रॉम चाइनाज साइड शोज द चाइनीज इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी इंटरेस्ट इन अफगानिस्तान. चाइना को ये नहीं देख रहा कि इस वक्त अफगानिस्तान का पूरा पॉलिटिकल डोमेन जो है किस तरीके से हिल गया है. चाइना को अपने सिक्योरिटी और इकोनॉमिक इंटरेस्ट दिख रहे हैं जिस वजह से चाइना ने तालिबान के साथ नेगोशिएशन स्टार्ट किया है, डिप्लोमेटिक चैनल स्टैब्लिश किए हैं. So let us understand what China's economic and security interests are, why they are so strong and powerful that even with Taliban, China is ready to establish the diplomatic engagement, diplomatic communication. Before we move any further, here's a small announcement for all of you. Unacademy ne 2022 aur 2023 ke batches launch kar diye hain. See, now Unacademy is providing you a fixed schedule also. From 1st September to 31st March, prelims plus mains comprehensive courses for rock solid foundation will be covered up. Then from 1st April 2022 till 31st May 2022, we will be revising entire prelims, topics, and we will also be conducting mock test for quick revision and practice. Then 5 June 2022, you have your prelims exam. From 10th June to 10th September, we will be preparing for mains. And 16th September ko aapka mains ka exam ho jayega. So in a time-bound schedule and dedicated timetable, we are going to cover in this 7 plus 2 months plus 3 months series, this 2022 batch is going to help you prepare your UPSC CSE journey in a very effective and simplified manner. Hota kya hai, hum taiyari to acche se karte hain, but discipline nahi rehta. To discipline ko badhane ke liye aur focus badhane ke liye, hum is टाइम बाउंड मैनर में ये बैच लॉन्च कर रहे हैं. तो मेक श्योर दैट यू टेक योर सब्सक्रिप्शन टुडे. नाउ इवन इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर 2023, सेम वे वी आर गोइंग टू प्रिपेयर अ होल डेडिकेटेड स्केड्यूल एंड टाइम टेबल एंड बैचेस. वी विल बी लॉन्चिंग बैचेस फॉर यू. 1st सितंबर से 31st मार्च एनसीईआरटी के कोर्सेज हम कवर करेंगे. देन 1st सितंबर टू 31st मार्च बिगिनर टू एडवांस लेवल बैकग्राउंड एंड विजडम नगेट क्लासेस होंगी. हियर वी विल बी शेयरिंग कवरिंग ऑल द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स विच हैव बीन फीचर्ड इन यूपीएससी सीएसई एग्जामिनेशन इन द लास्ट 5 to 10 years. Okay, then we are going to also cover all the strategies required to prepare for your examination. 1st September से 31st March के बीच में हम NCERT और prelims और mains का comprehensive course batch को cover करेंगे. यानी कि 1 September से 31st March तक आपका pre mains की तैयारी syllabus coverage हो जाएगा. ठीक है. नाउ हियर यहाँ पर आप देखोगे 1st सितंबर से 31st मार्च तक हम करंट अफेयर्स को भी कवर करेंगे एंड प्रीलिम्स के क्रैश कोर्स को भी लॉन्च कर देंगे. फिर आपका प्री का एग्जाम होगा 2022 का, तो मई और जून 2023 में आपका प्री का 2023 का एग्जाम होगा. फिर 1st सितंबर से 31st मार्च हम मेंस का क्रैश कोर्स स्टार्ट करेंगे और फिर आप अपना मेंस का एग्जाम दे सकते हो जो कि सितंबर में होगा 2023 में.
ठीक है। तो इस तरीके से हम बहुत टाइम टेबल बाउंड डेडिकेटेड मैनर में आपकी तैयारी कराएंगे। एंड अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज नाउ वी हैव अ रेज योर हैंड फीचर। नाउ यू कैन टॉक विद योर फेवरेट एडुकेटर्स इन द लाइव क्लास एंड क्लियर योर डाउट्स बाय यूजिंग दिस फीचर। आप अपना हाथ रेज करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। एजुकेटर आपके डाउट्स को आपके यू नो रेज योर हैंड फीचर को एक्सेप्ट करेगा और आपके डाउट्स को पर्सनली सॉल्व करेगा। ओके, सो हियर नाउ यू कैन टॉक। सी द वर्ड इज टॉक। अब कमेंट करने की जरूरत नहीं है। डाउट आ रहा है तो सीधा बात कर सकते हो अपने फेवरेट एजुकेटर से लाइव क्लास में, ठीक है, और बात करके अपने डाउट को क्लियर करा सकते हो। इट्स मच बेटर देन दी ऑफलाइन कोचिंग्स, राइट। सो हियर इंडिविजुअल डाउट क्लियरिंग सेशंस एंड इंडिविजुअल अटेंशन विल बी गिवन टू ईच एंड एवरी स्टूडेंट। You can use code ARPITA10 to get 10% discount on your plus subscription because new batches are starting from 1st September. So, फटाफट अभी subscribe कर लो। The links are given below in the description box. Now, here China's economic interest. We are going to start with the economic interest in Afghanistan. Then we will study about China's security-based interest in Afghanistan. So here the first point is about lithium, because we know that Afghanistan is home to what may be the world's largest reserves of lithium, and this line is extremely important for your prelims examination. अभी अफगानिस्तान तालिबान न्यूज में है तो इसलिए आपको प्रीलिम्स के लिए कम से कम अफगानिस्तान के बारे में अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। अफगानिस्तान में सबसे ज्यादा रिजर्व्स पाए जाते हैं लिथियम के। लिथियम क्या है? इट इज अ लार्ज कैपेसिटी लिथियम आयन बैटरीज, you know, and that is why China is keeping an eye on Afghanistan and seeking a long-term contract with Taliban to develop Afghanistan's massive untapped lithium reserves. Now over here, next is mineral deposits. Afghanistan has around approximately $3 trillion worth of mineral deposits. यहाँ पर जितने minerals पाए जाते हैं, देखो ancient times है ना, अफगानिस्तान से काफी minerals, काफी ऐसे you know stones, काफी ऐसे renewable energy sources पाए गए हैं जो India ने और worldwide काफी countries ने use किए हैं। अफगानिस्तान is rich in many resources like gold, bauxite, टैल्क, जिप्सम, मार्बल। कितना जो बड़े बड़े बिल्डिंग्स बनती हैं उसमें अफगानिस्तान से मार्बल्स मंगवाए जाते हैं, पता है आपको। आयरन ओर पाया जाता है, कोल, यूरेनियम पाया जाता है। यहाँ पर काफी ह्यूज भंडार है यहाँ पर मिनरल डिपॉजिट्स का। तो चाइना तो ऑब्वियसली अपनी नजरें रखेगा ही। And when we look at China's Belt and Road Initiative, we know that China's strategic BRI could get more reach if it is able to extend the initiative from Pakistan to Afghanistan. अभी तो पाकिस्तान के साथ BRI initiative जो है उसको expand किया जा रहा है। मान लीजिए अफगानिस्तान के साथ भी contact अच्छा हो गया तो इनका जो Belt and Road Initiative है वो और ज्यादा बढ़ जाएगा, और ज्यादा expand हो जाएगा। पेशावर से काबुल का motorway तैयार कर सकता है China। This would create a much shorter land route for faster access to markets for Chinese goods to reach the Middle East markets. Okay, so that way also China is interested in establishing relations with Taliban right now. And when we look at China's security interest in Afghanistan, according to the UNSC, UNSC is United Nations Security Council, the ETIM, East Turkestan Islamic Movement, it had roots in Afghanistan and it received support from Taliban and Al-Qaeda. तो ये जो ETIM है ये एक इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको वेस्टर्न चाइना में एस्टैब्लिश किया गया था। और इसका पर्पस क्या था कि ईस्ट तुर्किस्तान यू नो इन द प्लेस ऑफ जिनजियांग एक इंडिपेंडेंट स्टेट तैयार किया जाए जिसका नाम होगा ईस्ट तुर्किस्तान। तो इसीलिए ETIM जो है वो डायरेक्ट थ्रेट है चाइना की नेशनल सिक्योरिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पर। मान लीजिए तालिबान के साथ रिश्ते खत्म कर दिए या रिश्ते खराब हो गए चाइना के, तो तालिबान से जुड़ा ETIM और ETIM को और ज्यादा सपोर्ट मिल जाएगा, ठीक है, और चाइना की जो नेशनल सिक्योरिटी है वो थ्रेटेंड हो जाएगी, उसके ऊपर एक तरीके से खतरा मंडराने लगेगा। एंड दैट इज वाई चाइना इज वरिड दैट अफगानिस्तान कुड बिकम अ पोटेंशियल हेवन फॉर दिस ETIM इन चाइना। एंड दैट इज वाई इट इज ट्राइंग टू एस्टैब्लिश कनेक्शन विद तालिबान सो दैट इट कैन कंट्रोल द मूवमेंट ऑफ ETIM, द एक्शंस ऑफ ETIM. ओके, तो ये टू वेज जो आप देख सकते हो इंटरेस्ट है चाइना के अफगानिस्तान में। एंड दैट इज वाई चाइना इज लेइंग डाउन इट्स डिप्लोमेटिक चैनल ओपन फॉर तालिबान। So this was all about China's interest in Afghanistan. I hope आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा हो। If you really like this lecture and if you have any doubt, you can let me know in the comment sections.